नमस्कार, मैं डॉक्टर गौतम कुमार झा श्री धन्वंतरी आरोग्य निकेतन से एक विशेष वीडियो हेल्थ एंड वेलनेस पर प्रस्तुत कर रहा हूँ, जो कि बहुत महत्वपूर्ण वीडियो है। इससे मेरा प्रार्थना है कि जन जन तक इसको शेयर करें और इसका लाभ जन जन को दें। हमारे जीवन में एक महत्वपूर्ण रोग है जो हमारे शरीर, मन और हमारे सभी इंद्रियों को भी क्षति पहुंचाने वाला यह रोग खर्राटा है। सामान्य नहीं है यह खर्राटा। खर्राटा अत्यंत दोषपूर्ण है। नींद के दौरान आने वाले खर्राटे को आयुर्वेद में चिकित्सा अत्यंत जरूरी बताया गया है, क्योंकि यह नींद के दौरान आने वाले खर्राटे स्लीप एपनिया या का संकेत होता है। यह समस्या न केवल मानसिक थकान बढ़ाती है, बल्कि इससे कई गंभीर बीमारियों की खतरा बढ़ सकती है। कई लोगों को नींद के दौरान खर्राटे आते हैं। कुछ मामले यह आवाज़ इतनी तेज होते हैं कि कमरे तक के क्या घर के सारे सदस्यों को भी सोना दुश्वार करते हैं। अक्सर यह समस्या सामान्य तो लगती है, लेकिन यह स्लीप एपनिया जैसे नींद की बीमारी यह गंभीर बीमारी है। जिस प्रकार अति आहार, अति निद्रा, अति मैथुन, किसी भी अति हो जाने पर अति क्षतिदायक होता है। इसी प्रकार यह भी नींद की गंभीर बीमारी हो सकता है। अगर आपको या आपके किसी परिचित को यह खर्राटा का समस्या हो तो इसे नज़रअंदाज न करें, इसे सतर्क रहने की उचित है। इसलिए आते हुए खर्राटे को सोते समय सांस की नली में खुली रहती है और हवा आराम से गुजरती है, लेकिन कभी कभी यह नली थोड़ी सी बंद या तंग हो जाती है, सक्रिय हो जाती है, कारण जिससे हवा निकलते वक्त आवाज़ आती है, जिससे यह खर्राटे के रूप में परिणत हो जाती है। स्लीप एपनिया में यह स्थिति गंभीर है। इसमें सांस कुछ देर के लिए रुक जाती है, जिससे शरीर, दिमाग में ऑक्सीजन की कमी पहुंचती है, और अगर इसके नज़रअंदाज किया जाए तो सेहत और हृदय के लिए अत्यंत खतरा का निशान बना रहता है। यह समस्या होती क्यों है? इसके लिए स्लीप एपनिया के कई कारण हैं, जैसे ज़्यादा वजन बढ़ जाना, चर्बी हो जाना, गले की मांसपेशी की कमजोरी या नाक में रुकावट हो जाना गंदगी के कारण, या उम्र बढ़ जाने पर शराब या धूम्रपान के सेवन से। कुछ दवाएं ऐसे होती है जो भी वो भी खराब करती है। पुरुषों में खर्राटे की समस्या ज़्यादातर होती है। इन समस्याओं के चलते सांस फूलने भी लगता है और मुश्किलें आने लगती हैं। इसे स्लीप एपनिया कहते हैं। स्लीप एपनिया के लक्षण समझें कि कैसे हम जानेंगे कि स्लीप एपनिया है। अगर आपको सोते समय ऐसा लगता हो कि सांस रुक कर रहता हो, या अचानक सांस लेने में संघर्ष
करना पड़ता हो तो स्लीप एपनिया का संकेत हो सकते हैं। इनके अलावा दिन में बार बार बिना किसी वजह से नींद आ जाना, सिर में चक्कर आ जाना, खाना खाने के बाद नींद आना, मुंह सूख जाना ध्यान केंद्रित करती है। फिर सिर में लगातार दर्द रहना, मुंह सूख जाना और विचलित सा स्थिति, मानसिक स्थिति का रहना जो ध्यान केंद्रित करने में दिक्कत आता है। इसके अलावा कई बीमारियों को यह आमंत्रित भी करती हैं। शरीर को लगातार खर्राटे केवल आदत ही नहीं, यह स्वास्थ्य की चेतावनी भी है। शरीर को इस तरह से तैयार किया गया है, एक एक अंग आपको पहले ही इसका संकेत दे देती है। शरीर का पर्याप्त ऑक्सीजन नहीं मिल पाना जिससे थकान और कमजोरी बनी रहती है। यह उच्च रक्तचाप, हृदय रोग और स्ट्रोक की खतरा बढ़ने का भी संभावना हो जाता है। अगर सही ऑक्सीजन न मिले तो यह खतरा है कि स्ट्रोक बढ़ जाएगा। मानसिक स्वास्थ्य में भी असर पड़ने लगता है। चिंता, डिप्रेशन, चिड़चिड़ापन इत्यादि विभिन्न प्रकार के संकेत देखने को मिलेंगे। स्थिति के अनुसार होता है। अगर यह समय पर इसका इलाज न हो तो यह भयंकर रूप में परिणत हो जाता है। डॉक्टर नींद के दौरान सांस लेने में किसी को तकलीफ होने से दिल की धड़कन तेज होने लगती है, दिमाग की गतिविधियाँ मापने पर यह स्लीप स्टडी या पॉलीसोग्राफी कहते हैं। इससे पता चलता है कि स्लीप एपनिया कितनी गंभीर है और इसका इलाज सही तरीका से होना जरूरी है। वही कुछ सावधानियां बरतने की सलाह भी दी जाती है। सबसे पहले वजन को कम करना, रोज नियमित सलाद इत्यादि का सेवन करना, सोने के समय अपनी मुद्रा से ही सोना, पीठ के बल पर बल्कि करवट लेने सोने की सलाह दें और रात को खाना खाने के दौरान सोने की आदत थोड़ा सा टहल कर ही करें और मदिरा, धूम्रपान इत्यादि को त्याग करें। इस प्रकार से कई और दिक्कतें आने लगती है अगर इसको सही समय पर इसका चिकित्सा न हो। और एक मैं अपनी तरफ से आप सब लोगों को हमने आजमाया हुआ एक नुस्खा दिया, त्रिफला, त्रिकटु और मधु एक साथ मिलाकर, साथ में मधु के साथ मिलाकर सुबह खाली पेट पिए पानी से गर्म